सोहेल कुरेशी यांनी माजी केंद्रीय गृहमंत्री सुशील कुमार शिंदे यांच्या मार्गदर्शनाखाली काँग्रेसमध्ये प्रवेश केलाय बारा इमाम चौक परिसरात सोहेल कुरेशी यांनी काँग्रेस पक्षामध्ये माजी केंद्रीय गृहमंत्री सुशील कुमार शिंदे यांच्या उपस्थितीत प्रवेश केला यावेळी माजी आमदार दिलीप माने प्रकाश यलगुलवार नगरसेवक चेतन नरोटे आरिफबाई शेख मकबूल मोहोळकर जुबेरबाई कुरेशी यांची प्रमुख उपस्थिती होती सोहेल कुरेशी यांनी आपल्या मनोगतात आपण यापूर्वी समाजकार्य करीतच होतो आता काँग्रेस पक्षाच्या झेंड्याखाली समाजकारण व राजकारण करून काँग्रेस पक्षाची घराघरापर्यंत यंत्रणा पोहोचवू असं आश्वासन दिलं चेतन भैया आजीत भाई शकील भाई इन सब का देखकर आपकी विचार वाला वाला कर हमें मैं मेरे दोस्तों से, समाज के लोगों से मशवरा किया कांग्रेस के यही हाथ साथ हमें इस देश की तहजीब शिका के साथ क्योंकि ये दो हाथ जब मिलते हैं तो किसी की प्रार्थना होती है साथ और जब हाथ खुलते हैं तो किसी की दुआ होती है साथ हम दुआ और प्रार्थना के साथ आने वाले इलेक्शन में माजी आमदार दिलीप माने यांनी या भागातील जनता सदैव काँग्रेसच्या विचारसरणीवर चालणारी आहे असं यावेळी जिल्ह्यातली अतिशय मजबूत झालेले आमचे तुम्हाला पाच वर्षामध्ये आपण बघितलं मोदी

काँग्रेस पक्ष हा सर्वांना घेऊन चालणारा पक्ष आहे असंही ते यावेळी म्हणाले में, में, में आया हमारा टेक्सटाइल का इंडस्ट्री बोले सुल कुमार शिंदे तेरा लाख लोगों का सैन्य का मालिक है के और पावर लूम नहीं बढ़ती है ठीक है यहाँ के लोगों ने मुझे पराजय कर दिया लेकिन साढ़े चार साल में एक मीटर भी कपड़ा उसने लिया क्या और झूठा बोला छोलापुर का जैकेट है वो ये झूठा आदमी है ये, ये कभी चाय बेचा नहीं मैं उसको बहुत साल से जानता हूँ वो चुभड़िया बोलता है ना मैं चुगड़िया बोला चालीस साल से मैं इसको जानता हूँ एक दिन भी उसने कभी चाय नहीं किया वो आर एस एस का हिंदू महासभा का आदमी बोल रहा है उसके साथ काम किया और क्या चाहिए तुम्हारे ये चुनाव में आपको तो बहुत खबरदारी मिल ये हमारे प्रजासत्ता का लोकशाही का ये आखिरी चुनाव है कुछ गलत मत कुछ इस तरह का मजाक मत समझिए ये चुनाव आने वाला चुनाव आप जागरूक नहीं रहेंगे विशेषता में को कि आपके कई दूसरे भी साथी होंगे वो भी तंग आ गए वो बीजेपी के क्या ये दूसरा उदाहरण का बीजेपी में जाके मुझे भी बड़ा अच्छा लगा था कि भाई वो लेकिन